दोस्तों इन दिनों जो समस्याएं चल रही हैं उसकी दवाई या वैक्सीनेशन तो फिलहाल के लिए नहीं मिली, लेकिन अगर हम अपने शरीर को ही इतना तंदुरुस्त कर लें, बाहर के गलत वायरस भी अगर आपकी बॉडी में एंटर करें तो आपके शरीर में इतनी हिम्मत हो कि वो उनसे लड़के उनका खात्मा कर सके। तो आज ऐसा ही जबरदस्त सा काढ़ा हम आपके लिए लेके आए हैं जो आपको बिल्कुल भी खांसी जुकाम नहीं होने देगा और आपके शरीर की रक्षा कवच बन के रक्षा करेगा। तो चलिए बताता हूँ ये काढ़ा कैसे बनाना है। सबसे पहले हमने एक केटल में 2 गिलास पानी ले लिया है। लगभग 300 ml पानी है क्योंकि ग्लास हमारा 150 ml का है। इस पानी के अंदर हमने डाली है दालचीनी। जो हमारी खांसी में कफ पैदा होता है, दालचीनी उससे लड़ती है, उसको मारती है, खत्म करती है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे लौंग। दोस्तों लौंग जो हमारी सांसों में बदबू आती है जुकाम की वजह से, उस बदबू को खत्म करती है और उसके वायरस को भी खत्म करती है। और साथ ही में डालेंगे थोड़ी सी इलायची। इलायची आपको पता है रामबाण है ठंड का, तो इलायची का भी इस्तेमाल करा है। साथ ही में दोस्तों हमने और ढेर सारी चीज़ें डाली हैं, जिसमें सबसे पहले है तुलसी। दोस्तों तुलसी आपको पता है इम्यूनिटी बूस्टर है। तुलसी को इतना कड़ा देंगे कि इम्यूनिटी में बहुत ज़्यादा मदद करती है, तो पूरा रस इसका पानी में निकल जाए। साथ ही में डालेंगे अजवाइन। अजवाइन दोस्तों अगर कुछ भी गर्मी होगी इन चीज़ों से पेट के अंदर तो उसका शांति बनाए रखेगी, ठंडा बनाए रखेगी। अजवाइन बहुत ही बढ़िया रोल प्ले करेगी पेट की तंदुरुस्ती के लिए जब हम ये इम्यूनिटी ड्रिंक लेंगे। चलिए दोस्तों अब ढेर सारी चीज़ें और इसमें ऐड करनी है, स्टेप बाय स्टेप इसलिए ऐड कर रहा हूँ ताकि मैं आपको बताता रहूँ किसका क्या फ़ायदा है। अब दोस्तों अदरक है। आप हमेशा से देखते हो घर में छोटे बच्चों को दादी अदरक और शहद डाल के दिया करती थी ताकि उनका जुकाम ठीक हो जाए, खांसी ठीक हो जाए। तो अदरक का वही काम है, बहुत ही तगड़ा ये फाइट करता है कफ के साथ और उसे काटता है। साथ ही में डाला है थोड़ा सा आंवला का रस। आंवले के रस में होता है विटामिन सी, यानी कि इम्यूनिटी और स्किन दोनों के लिए बढ़िया सी चीज़। और बालों का रंग भी रखता है काला, तो इम्यूनिटी भी बढ़ाएगा और आपके बालों को भी स्वस्थ रखेगा, स्किन को भी स्वस्थ रखेगा। तो चलिए दोस्तों ये बढ़िया बढ़िया चीज़ें डाल दी हैं। डाली है मैंने काली मिर्च जो गले की खराश को ख़त्म करती है जैसी आवाज़ गले से जो आती है उसको काली मिर्च काटती है। साथ ही में हल्का सा नमक, क्योंकि आपने सुना होगा जब हम गरारे करते हैं तो उसमें हल्की सी नमक डालते हैं। नमक भी जैसी खराश को काली मिर्च के साथ मिल के बढ़िया सा स्वस्थ करता है, गले को तर करता है बढ़िया। साथ ही में डाल देंगे हल्दी, क्योंकि हल्दी एक एंटीबायोटिक है और एंटीबायोटिक हमारे वायरसेस को ख़त्म करती है। आपको जब खांसी होती है तो डॉक्टर भी कभी कभी एंटीबायोटिक लिख के देते हैं ना, तो हल्दी भी एक बढ़िया एंटीबायोटिक है, नेचुरल आयुर्वेदिक एंटीबायोटिक है और मज़ेदार इसका काढ़ा बनेगा। अब दोस्तों ये सारी चीज़ें हमने डाल तो दी हैं, अब क्या दोस्तों इसको अब इतना आपने काढ़ना है कि ये 300 ml घट के लगभग 200 ml हो जाए। और साथ ही में मैंने थोड़ा सा डाला है गुड़ ताकि ये सारा कड़वा ना लगे। आप चाहें तो गुड़ को इग्नोर कर सकते हैं और एंड में जब आप इसका सेवन करें तो शहद मिला सकते हैं, क्योंकि शहद को उबालते कभी भी नहीं है, इसलिए मैंने फ़िलहाल गुड़ डाला है। मुझे शहद का मन नहीं था, लेकिन आप शहद और गुड़ में स्विच कर सकते हैं, लेकिन शहद गर्म में बिल्कुल ना डालें। अब दोस्तों मैं इसको उबाल के लगभग इतनी देर उबालूंगा कि इसका साइज़ 200 ml हो जाए 300 ml से। मतलब कि जो हमारे सारे इसमें हमने डाली हैं जड़ी बूटियों टाइप चीज़ें, जैसे कि दालचीनी हो गई, लौंग हो गई, काली मिर्च हो गई, इलायची हो गई, तुलसी हो गई, अदरक हो गई, ये सारा अपना रस पूरा इस पानी में छोड़ दें, पूरा रस। यानी कि ये जो तुलसी का पत्ता है ना एकदम फ्रेश हरा था, उसका कलर तक डल हो जाए ताकि वो अपना पूरा रस इस पानी में छोड़ दे। एक बार तेज़ करेंगे, एक बार धीरे करेंगे, एक बार तेज़ करेंगे, एक बार धीरे। और मेरा लगभग पानी अब 200 ml हो चुका है। अब मैं दोस्तों आधा गिलास भर लेता हूँ अभी पीने के लिए और आधा गिलास बाकी कर लेता हूँ स्टोर। ये देखिए दोस्तों इसको मैं स्टोर कर लूँगा और मैं दिन में ही 3 बार इसे पी के ख़त्म कर दूँगा। दिन में इसका 3 बार सेवन करेंगे तो बिल्कुल गले में खराश नहीं होगी। तो ये सारा स्टोर कर लिया है मैंने फ्रेंड्स। और गिलास में ये उबला हुआ पानी था तो आधा नॉर्मल वाटर मिक्स कर लूँगा तो ये पीने लायक हो जाएगा। और अगर आप चाहें तो अब इसमें शहद ऐड कर लें और इसको पी लें। तो मैं दुनिया का सबसे बड़ा चटोरा चलता हूँ। आप अपने घर वालों का, अपने गले का ध्यान रखें, अपनी इम्यूनिटी बढ़ाएं, खांसी जुकाम से बचें। इस महामारी में अपने शरीर को एकदम ढाल बन के तैयार कर लें। मैं चलता हूँ, धन्यवाद दोस्तों।